चलो हेलो गाइस, चलो मैं एक वीडियो बनाता हूँ। मेरी बन रही है। चलो लेट्स स्टार्ट। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड। The master of listening. Three keys with चाचा चाची ताता अम्मी गुल्लू फुल्लू अल्लू। पर मैं क्या कर रहा हूँ गाइस? नो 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 नो। यस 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 यस। Oh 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 ow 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 ow. No. Oh no. Oh no. Oh no. क्या बोल रहा है? Bye. Sister. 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 Whoa, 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 whoa. मेरी सिस्टर आ गई। ऑनलाइन क्लास अभी ओवर नहीं हुई, मेरी लास्ट क्लास हो रही है। बता। तो मैं देख से मैम आज अभी आई नहीं है। हम स्किप नहीं करते क्लासेस, हम लेते हैं। हाँ। वो ये इतने तेज हो। हाँ ठीक है, मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं माशाल्लाह। हाँ यार मुझे बस गाने का कितना शौक है। अब मैं बड़े होकर बिल्कुल भी एक सिंगर नहीं बन रही हूँ, मैं कुछ और बनने वाली हूँ। क्या? जो मैं आप लोगों को बिल्कुल नहीं बताऊंगी। नजर लगती है। वो ये इतना बड़ा स्कोर है, कुछ और बनो ना। हाँ कुछ और बनो ना। क्या मर्जी ठीक है। क्यों? जो तुमने बाय करा हो। नहीं ना, ये ये देखो मेरे पास ज़्यादा पैसे हैं। ये ज़्यादा बोर्ड भी बहुत ज़्यादा है। ये पैसा ज़्यादा होता है। बहुत ज़्यादा। और ये भी बहुत ज़्यादा। वो बहुत ज़्यादा है। हाँ वो बहुत ज़्यादा है। मोंटू बहुत तेज तेज बोला ना। मोंटू बोलो ना। मोंटू किसको आता है बोलना? मुझे नहीं आता। मोंटू मैंने सही बोला गाइस। मोंटू ये कुछ और। क्या मोंटू है उसका नाम बालवीर में? शायद। क्या नहीं, मुझे भूला हुआ है, बहुत पुरानी किस्सा है। हाँ। उसको बालवीर रिटर्न सीजन 2 में। अब तो हम 355 एपिसोड नहीं लग रहा। हाँ सीजन 2 आप का। लोगों को पता है एक दिन ना मैं माइनक्राफ्ट खेलूंगा। हाँ रियलिस्टिक वाला। हाँ रियलिस्टिक नहीं, जिस पर पैसे लगते हैं ना, वो मैंने मोबाइल में डाउनलोड कर दिए हैं। वो सिर्फ
क्या हुआ सीसी? कुछ नहीं, तुम मेरा मुंह बंद कर रही हो। ऐसे मजा आता है। मजा आता है। आप लोगों को पता है मैंने ये कहाँ से पैसे लिए? मैं आप लोगों को नहीं बता रहा। वो जो पैसे हैं ना वो हमने मेहनत कर कर करे, ये हम बोल रहे थे ये मेहनत करके कमाई है। मेरी सिस्टर के पास भी इतने ज़्यादा है। हाँ मैं अभी मेहनत करूँ, मेरे पास अभी है नहीं। हाँ मैं कल ज़रूर वीडियो बनाऊंगा ये वाली, वो माइनक्राफ्ट की, ठीक है? नहीं, आज बना देंगे। नहीं आज तो नहीं हम बना सारे सकते। खेलेंगे आज माइनक्राफ्ट। हाँ मेरे दो सिस्टर हैं। एक ब्रदर है बस इसका तो, हाँ और जो हमारा भी है। हमारे बस 2 कजन्स हैं, नहीं सॉरी 3 कजन्स हैं, हमें पता नहीं है। मैं ऐसे से कह रहा था कि तुम ज़रा ब्रेक ले लो। अच्छा नहीं, मेरे टीचर आ गए सवाल। गाइस मैं कल बना दूंगा वीडियो, ऐसे गपशप बना रही। चलो गाइस इतना ही काफी है। चलो पापा।